अता कर दे बड़ी जन्नत हिबा कर दे। ये मेरे नबी की शान है, बयान कर रहे हैं हुजूर का शुक्रिया। सुने, जहाबानी अता कर दे बड़ी जन्नत हिबा कर दे। नबी मुख्तार कुल है, जिसको जो चाहे अता कर दे। नबी मुख्तार कुल है, जिसको जो चाहे अता कर दे। जहाँ में उनकी चलती है, वो दम में क्या से क्या कर दे। सुभान अल्लाह को कहते हैं। जहाँ में उनकी चलती है, वो दम में क्या से क्या कर दे। जहाँ में उनकी चलती है, वो दम में क्या से क्या कर दे। जहाँ में उनकी चलती है, वो दम में क्या से क्या कर दे। ज़मीं को आसमां कर दे, सूर्या को सना कर दे। ज़मीं को आसमां कर दे, सूर्या को सना कर दे। बहुत ही खूबसूरत शेर कि मुनव्वर मेरी आँखों को मेरे शम्सो दुआ कर दे। मुनव्वर मेरी आँखों को मेरे शम्सो दुआ कर दे। मुनव्वर मेरी आँखों को मेरे शम्सो दुआ कर दे। मुनव्वर मेरी आँखों को मेरे शम्सो दुआ कर दे। गमों की धूप
कोई बार बार नबी करीम की बारगाह में हाजिरी देता है ना, वो भी सरकार से मोहब्बत करता है, लेकिन जो नहीं पहुंच पाता था वो सरकार से मोहब्बत नहीं करता। ये मेरे नबी के कदा है कि कोई तो वैसे करनी है, वैसे करनी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बज़ाहिर उनके सेवा की ज़ियारत नहीं की, लेकिन उनका भी इश्क एक मिसाल कायम किया। दीन इस्लाम एक मिसाल है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की। तो अपने अपने नसीब की बात है, लेकिन हमें गम नहीं करना चाहिए, ठीक है। वो यूं ही आज़माते हैं, वो अब तो फैसला कर दे। और एक लफ्ज़ है नाखुदा, आप मतलब भी समझते चले ताकि आपके समझने में आसानी हो जाए कलाम के। नाखुदा कहते हैं बल्लाह को, किसे कहते हैं? बल्लाह को। मुंबई में आप देखे होंगे कि एक जगह का नाम है, क्या नाम है? नाखुदा मोहल्ला, है ना। तो बल्लाहों का इलाका रहा होगा, जैसे मशहूरों का इलाका रहता है, हर किसी का अपना इलाका होता है जहाँ पे ज़्यादा तादाद उस कैटेगरी के लोगों की हो जाए तो उन्हीं के नाम से उसको मंसूब कर दिया जाता है। तो खैर नाखुदा के माने होते हैं बंदा। शेर सुनिए कि हर एक मौजे बला को मेरे मौला नाखुदा कर दे। हर एक मौजे बला को मेरे मौला नाखुदा कर दे। हर एक मौजे बला को मेरे मौला खुदा कर दे। हर एक मौजे बला को मेरे मौलाना खुदा कर दे। मेरी मुश्किल को यूं आसान, मेरे मुश्किल कुशा कर दे। मेरी मुश्किल को यूं आसान, मेरे मुश्किल कुशा कर दे। और आखिर शेर मुरादा कर ले कि मुझे क्या फिक्र हो वक्त मेरे आए हैं हो यावर, यानी कि मददगार मैदान महशर में शफाअत मेरे नबी की होगी ना। मुझे क्या फिक्र हो